गुड मॉर्निंग दोस्तों, आप सभी को प्यार भरी राम राम। आज का मौसम बड़ा एक नंबर हो रहा है। देखिए आज सुबह से ही बारिश लगी हुई है, एक नंबर में है। भाई चारा काटने आया था मैं सुबह के नंबर में अपने घेर में, और यहाँ देखा तो बारिश चालू हो गई और बारिश रुकने का नाम ही नहीं कर रही बिल्कुल भी। बहुत तेज़ बारिश हो रही है। एक नंबर मौसम। दोस्तों हमारे पेड़ पर कुछ अमरूद पक चुके हैं। आइए चलिए अमरूद कुछ तोड़ते हैं, आपको दिखाते हैं कि कैसे अमरूद हो रहे हैं। रात के समय चिड़िया बहुत खा रही है। और देखते हैं कोई। कुछ इतने अमरूद हमने आज निकाले हैं खाने के लिए।